यहाँ पे देखिएगा लाइफ देख लेते हैं. 1794 ही वेंट टू लिव हिज सिस्टर डोरोथी इन अ स्मॉल विलेज इन डॉर्सेट. इन द सेम ईयर ही मेट सैमुअल टेलर कॉलरिज अ पोएट विद सिमिलर रेडिकल पॉलिटिकल एंड लिटरेरी व्यूज. एस टी कॉलरिज का आप लोगों ने नाम सुना होगा, सैमुअल टेलर कॉलरिज. तो वो उससे मिला और इन दोनों के ख्याल आपस में बहुत ज्यादा मिलते थे. दिस फ्रेंडशिप हैज अ लास्टिंग impact on both poets. William and Dorothy went to live close to Coleridge. Together they discussed political issues, rewrote, exchanged theories on poetry and commented on each other's work. In this period of intense creativity they produced the Lyrical Ballads, a collection of poems. The second edition of 1800 contained Wordsworth's famous preface, which was to become the manifesto of English Romanticism. Okay, preface hai na aapke syllabus mein. Life. In 1799, William and Dorothy moved to Grasmere, one of the loveliest villages in the Lake District, a region that Wordsworth immortalized in his poetry. ये region था जो उसने अपनी poetry के अंदर immortalized कर दिया. Immortalized कैसे किया? जब भी कोई चीज आपकी piece of art में create हो जाती है, Wordsworth आज तो नहीं है, लेकिन उसने इस Lake District को अपनी poem के अंदर इमोर्टलाइज जरूर कर दिया है. जब तक जिंदगी दुनिया रहेगी, वर्ड्सवर्थ की पोइट्री और उसके इस लेक डिस्ट्रिक्ट को हमेशा याद रखा जाएगा. तो इस वजह से वर्ड्सवर्थ तो मोर्टलाइज हो गया, मर चुका है, लेकिन उसकी पोइट्री जो है वो इमोर्टलाइज है. इन अ सेंस हम ये कहते हैं कि आर्ट जो है वो इमोर्टल है, जबकि ह्यूमन बींग जो है वो मोर्टल है. तो ये अक्सर एक थीम होती है कॉमन, जो कि नॉर्मली पोइम्स के अंदर यूज होती है. Life dictate in 1802 he married a childhood friend and together they have five children. During this period he produced poems in two volumes. 1807 a collection in which includes some of his best poems. In 1805 he finished his masterpiece The Prelude, a long autobiographical poem published posthumously in 1850. It describes the crucial experiences and stages of the poet's life and his end. Introspective account of his emotional and spiritual development. Life dekhte hain, his reputation began to grow and his works became increasingly popular. In 1843, he was given the title of Poet Laureate in recognition of his contribution to English literature. In the last years of his life, Wordsworth became more conservative in his political views, abandoning the radical politics and idealism of his youth. He died in 1850 at the age of 80. Nature देखते हैं कि इसकी poetry के अंदर nature का क्या role है. Wordsworth was a great innovator. He found his greater inspiration in nature. His poetry offers an account of interaction between man and nature, of the influences, emotions and sensations which arise from his contact. उसकी पोइट्री किस तरह की थी, वो इंटरेक्शन बताती थी बिटवीन मैन एंड नेचर. नेचर का इंसान की जिंदगी पे क्या इन्फ्लुएंस होता है, इमोशंस का और सेंसेशंस का, विच अराइज फ्रॉम हिज दिस कॉन्टेक्ट, जो कि मैन और नेचर के आपस में कॉन्टेक्ट से ये इन्फ्लुएंसेस, इमोशंस और सेंसेशंस जो जनरेट करते हैं, वो इस कॉन्टेक्ट को, इस इंटरेक्शन को अक्सर ही अपनी पोइट्री में बताया करता था. हिज मेन इंटरेस्ट is the poet's response to a natural object. और उसका main interest ये था कि उसका poet response था to a natural object. One of the most consistent concept in his poetry is the idea that man and nature are inseparable. और एक most consistent concept था जो उसकी poetry में, वो ये था कि man और nature जो है वो inseparable है, यानी कि इंसान और nature एक दूसरे से अलहदा रह ही नहीं सकते. Man is an active participant in the natural world. Nature is something that includes both inanimate and human nature, which is a part of same whole. Nature एक ऐसी चीज है जो कि include करती है inanimate को और human nature को, जो कि part है same whole का. Nature confirms man in sorrow. Nature ही बताती है कि man जो है वो sorrow में है. Nature is the source of pleasure and joy. ठीक है, nature ही बताती है, ये एक वो source है जो कि pleasure और joy का है. Nature teaches man to love and to act in a moral way. और ये nature ही है जो इंसान को love और moral way में teach करती है, बताती है कि उसने किस तरह से moral way में जो है act करना. Wordsworth poetry celebrates the lives of simple rural people. आम
जिंदगी जो रूरल पीपल की होती है, गांव की या सिंपल लाइफ, विलेज लाइफ की बात वो करता था. ही सीज देम मोर सिंसियर देन पीपल लिविंग इन सिटीज, और वो इन रूरल पीपल को मोर सिंसियर समझता था देन इन सिटीज. ये तो मैं भी कहती हूँ कि शहरी जितना छोटा शहर होता है वहाँ के लोग उतने ज्यादा लविंग होते हैं, और आप विलेज में चले जाओ जिस तरह से वेलकम करते हैं अपने मेहमानों को, तो उसका कोई जो है ना मतलब कोई मुकाबला नहीं. मतलब शहरी जिंदगी, जितना बड़ा शहर होता है वहाँ की लाइफ उतनी ज्यादा बिजी होती है, और जितना छोटा शहर होता है वहाँ के लोग उतने ज्यादा लविंग और सिंपैथेटिक, और ये सारा कुछ उनके अंदर बहुत ज्यादा होता है. Next are children. Children are regarded as pure and innocent, uncorrupted by education. ठीक है, उसकी themes, उसकी points के अंदर हम बच्चों को देखते हैं. Theme of children में कि वो हमेशा बच्चों को कहता है कि वो pure भी हैं और innocent है, और वो uncorrupted हैं by education and the evils of the world. यानी कि उसके कहने का मतलब ये है कि education शायद इंसान को corrupt करती है. कब corrupt करती है? जब हम education materialistic aims leke hasil karte hain. Childhood is the most important stage in man's life. What the child sees is both more imaginative and more vivid than the perception of the adult. Aur ye jo bacche dekhte hain, more imaginative or more vivid than perception of adult. Ki bachcha wo dekh sakta hai more imaginative, jo ki adult ki perception se bahut aage hota hai. Kyun? Kyunki bacche innocent hote hain. Bacche wahan tak pahunch jate hain jahan tak बूढ़े नहीं पहुंच सकते या एडल्ट्स नहीं पहुंच सकते. विलियम, आप लोगों को अभी मैं पढ़ाऊंगी जब एक तो वर्ड्सवर्थ है, एक विलियम ब्लेक, तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि बच्चा किस तरीके से कहां कहां तक पहुंच जाता है. ठीक है, बच्चों की किस तरह से सोच बहुत आगे एडल्ट्स है. पोइट्री में देखते हैं, वर्ड्सवर्थ बिलीव दैट इंट्यूशन नॉट रीजन शुड गाइड द पोएट. और वर्ड्सवर्थ ये बिलीव करते हैं कि इंट्यूशन कहते हैं लॉजिक को. वो कहते हैं कि इमोशंस को इंट्यूशन कहते हैं. वो कहते हैं ये इमोशंस होते हैं, रीजंस नहीं होते जो पोएट को गाइड करते हैं. ठीक है, उसकी इमोशंस होते हैं जो कि पोएट को गाइड करते हैं रादर देन के रीजंस को. इंस्पिरेशन शुड कम फ्रॉम द डायरेक्ट एक्सपीरियंस ऑफ सेंसेस. और ये जो इंस्पिरेशन आती है ये डायरेक्ट एक्सपीरियंस ऑफ सेंसेस से आती है. जब हमारी सेंसेस कोई चीज फील करती है तो एक इंस्पिरेशन आती है और पोएट एक कहानी या एक मास्टरपीस लिखता है. Wordsworth exploited especially the sensibility of eye and ear. और वो जो है exploit करता है specially sensibility eye और ear की. Poetry देखते हैं उसकी. Poetry he wrote in preface originates from the spontaneous overflow of powerful feelings. उसने जो poetry की definition दी in the preface, उसने कहा कि ये poetry originate होती है from the spontaneous overflow of powerful feelings से. जब आपके अंदर ओवरफ्लो होना शुरू होता है स्पॉन्टेनियस, लगातार मुसलसल ओवरफ्लो होता है पावरफुल फीलिंग्स का, जो कि फिल्टर्ड होती है थ्रू द इमोशन रिकलेक्टेड इन ट्रैक्वालिटी. और ये कब फिल्टर होती है जो इमोशन रिकलेक्टेड इन ट्रैक्वालिटी? जब आप ट्रैंक्वल पोजिशन में होते हैं, अकेले में होते हैं, आप एक ट्रैंक्वलिटी सिचुएशन में होते हैं, देन ये इमोशंस जो हैं वो रिकलेक्ट होते हैं. मेमोरी प्लेज अ फंडामेंटल रोल इन क्रिएटिव प्रोसेस ऑफ पोएट्री. पोएट्री रिजल्ट फ्रॉम द एक्टिव रिलेशनशिप ऑफ द प्रेजेंट टू पास्ट एक्सपीरियंस. नेक्स्ट देखते हैं, थ्रू द रिक्रिएटिव पावर ऑफ मेमोरी द इमोशन इज रिप्रोड्यूस्ड एंड प्यूरिफाइड इन पोएटिक फॉर्म सो दैट अ सेकेंड इमोशन किंडर्ड टू द फर्स्ट वन इज जनरेटेड. और इसी रिक्रिएटिव पावर ऑफ मेमोरी से इमोशन जो है वो रिप्रोड्यूस होते हैं और प्यूरिफाई होते हैं इन पोएटिक फॉर्म, और इस तरह से ये जो सेकंड इमोशन है ये किंडर्ड होता है टू फर्स्ट इज जब फर्स्ट जनरेटेड. अब ये यहाँ पे देखें जो इसके हिसाब से जो एंटायर प्रोसेस है पोएट्री का, द एंटायर प्रोसेस शुड बी ऑब्जेक्ट. यानी कि पोएट ने एक ऑब्जेक्ट देखी, पोएट ने उसको परसीव किया, देन सेंसरी एक्सपीरियंस, फिर उसकी सारी सेंसेस जो है उसको एक्सपीरियंस करती है. वो एक्सपीरियंस कन्वर्ट होता है इमोशन में, इमोशन कन्वर्ट होता है मेमोरी में, और मेमोरी कौन सी है? वो रिकलेक्टेड एंड ट्रैंक्वलिटी है, एंड देन दैट इज द किंडर्ड इमोशन. नीचे देखिएगा डायग्राम में, पोएम देन रीडर और देन इमोशन, और ये सारे इमोशन जो है वो क्रिएशन होती है, उससे एक पोएम बनती है, और पोएम जो है देन रीडर तक पहुंचती है, और रीडर फिर उसमें देन उसको जब रीडर रीड करता है तो वो पोएट्री उसकी सारी देन अगेन इमोशंस में कन्वर्ट हो जाती है. यानी कि पोएट्री को उसने इमोशंस का नाम दे दिया. तो उसने यही कहा था कि पोएट्री जो है वो रिक्रिएटिव पावर है ऑफ मेमोरी की, और इमोशन जो है उससे प्रोड्यूस होते हैं.
ठीक है, पोएम रीडर ने पढ़ी और रीडर से इमोशंस प्रोड्यूस हुए। बाज़ का हम ऐसी कोई कहानी पढ़ते हैं कि हमारी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो क्या होते हैं? वो इमोशंस होते हैं जो प्यूरिफाई होते हैं इन पोएटिक फॉर्म। ठीक है, तो वो फिर सेकंड इमोशन जो है आपका किंडर्ड होता है टू द फर्स्ट जन वन और जो कि जनरेट होता है। उसके बाद देखते हैं द पोएट। द पोएट हैज अ पोएट के बारे में ये क्या कहता है विलियम वर्ड्सवर्थ। द पोएट हैज ग्रेटर सेंसिबिलिटी एंड एबिलिटी टू पेनेट्रेट टू हार्ट ऑफ थिंग्स। द पावर ऑफ इमेजिनेशन एनेबल्स हिम टू कम्युनिकेट हिज नॉलेज। द पोएट बिकम्स अ टीचर हु शोज मेन हाउ टू अंडरस्टैंड देयर फीलिंग्स एंड इम्प्रूव देयर मोरल बीइंग। कहता है ये पोएट जो है वो एक टीचर बनता है जो कि ये शो करता है मैन को कि किस तरीके से अंडरस्टैंड किया जाता है उनकी फीलिंग्स को, इम्प्रूव देयर मोरल बीइंग्स को। द पोएट टास्क कंसिस्ट इन ड्रॉइंग अटेंशन टू द ऑर्डिनरी थिंग्स ऑफ लाइफ, टू द हम्बलेस्ट पीपल वेयर द डीपेस्ट इमोशंस एंड ट्रूथ्स आर टू बी फाउंड। ये आपकी स्लाइड एंड हो गई इन टुडेज़ लेसन।